दोस्तों हमारे पास है लावा का फ़ोन आया हुआ है। इसमें क्या दिक्कत है कि यह हेडफोन जैक दिखा रहा है ऊपर जो स्क्रीन पे, जिसके कारण हमारी वॉल्यूम आ और जा नहीं रही है। आप देख सकते हो हमने इस सेट को खोल रखा है। अब इसके सेट को ऑन करके देखते हैं और इसकी प्रॉब्लम को हम ठीक करते हैं। आप देख सकते हो सेट को हमने ऑन किया, ये देखो लावा लिखा हुआ आ गया। यह हमारा सेट ऑन हो रहा है। ये देखो ऊपर आप देख सकते हो, ये देखो हेडफोन का आइकन आया हुआ है और इसके कारण हमारी आवाज़ आ भी नहीं रही है और हमारी आवाज़ जा भी नहीं रही है। आप देख सकते हो न आवाज़ हमारी आ रही है न जा रही है। आप देख सकते हो। अब हम इसकी प्रॉब्लम को ठीक करेंगे। आप देखो कि हेडफोन जैक आया हुआ बिल्कुल सिंपल तरीके से हमने चिमटे की सहायता से, जो इनके आप देख सकते हो ये पॉइंट हैं, ये देखो कीपैड के पत्ते के नीचे इनको मिला के चिमटे की सहायता से देख ले 6 के 6 पॉइंट को, फिर भी हमारी प्रॉब्लम दूर नहीं हो रही है। अब इसको हम बिल्कुल सिंपल तरीके से ठीक करेंगे। आप देख सकते हो, ये देखो हमने एक जंपर वायर ली हुई है। जंपर वायर को ये हेडफोन जैक के एक पॉइंट पे यहाँ लगाना है और इस जंपर वायर को ये देखो आप देख सकते हो जो बैटरी कनेक्टर का पॉजिटिव प्लस वाला पॉइंट है, इससे अटैच कर देते हैं। अटैच करने के बाद देखते हैं कि हमारी प्रॉब्लम दूर हुई या ना हुई, नहीं हुई। हम चेक करते हैं कि हमारा हेडफोन जैक हट चुका है या नहीं हटा। अब हम इसको आयरन की सहायता से जंपर करते हैं और फिर देखते हैं कि हमारी प्रॉब्लम दूर हुई या नहीं हुई। अब हम अपने फ़ोन को ऑन करके देखते हैं कि हमारी प्रॉब्लम दूर हुई ना हुई। हमने जंपर वायर को बैटरी कनेक्टर के दूसरे सिरे से लगा दिया। आप ये देख सकते हो, ये हमारी जंपर वायर है, इसको हमें बैटरी कनेक्टर के प्लस पॉइंट से लगा दिया है और एक यहाँ पे लगा दिया है हमने हेडफोन जैक के सप्लाई पॉइंट से। अब सेट को ऑन करके देखते हैं। ये देखो हमारा सेट हो रहा है। ये देखो रिंगर की वॉल्यूम आ चुकी है, ये देखो साउंड आ चुकी है, रिंगर बज रहा हमारा, आप देख सकते हो। और ऊपर से हेडफोन जैक भी हट चुका है। अब हम आप देख सकते हो हेडफोन जैक हट चुका है। अब हम फ़ोन पे बातें भी कर सकते हैं और हमारे गाने वगैरह बजाने हो और रिंगर की समस्या भी हमारी दूर हो चुकी है। स्पीकर भी हमारा ठीक हो चुका है और हमारा माइक भी हमारा ठीक हो चुका है। इस प्रकार दोस्तों आप देख सकते हो कि आसानी से इस प्रॉब्लम को दूर किया जा सकता है। हमने आसानी से हेडफोन जैक को ठीक कर दिया है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब।